दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि कार में तेज आवाज में गाना सुनना हमारे लिए किसी बड़े दुर्घटना के कारण बन जाता है और शायद इसीलिए हमें ये सलाह दी जाती है कि वाहन चलाते समय लाउड स्पीकर के साउंड कम रखने और ईयरफोन को न लगाने की सलाह दी जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहाँ पर साउंड रोड से ही निकलती है। जी हाँ दोस्तों, जापान की एक शहर माउंट फूजी जाते समय बीच में एक ऐसी सड़क पड़ती है जहाँ पर कार चलाते समय आपको म्यूजिक सुनाई देगी और यह आपकी कार के रफ्तार के अनुसार म्यूजिक की थीम बढ़ती और घटती रहती है। जैसे कि अगर आप अपनी कार की रफ्तार तेज करते हैं तो रोड में चल रही म्यूजिक भी तेज बजने लगी है। और इस सड़क का नाम मेडोली रोड है जहाँ पर आपको अलग अलग धुन सुनने को मिलेगी। साथ ही किसी विशेष दिन पर जापान का राष्ट्रगान भी बजा है। इस म्यूजिकल रोड को जापान के एक मशहूर इंजीनियर शिजुओ शिनोदी ने बनाया है। अगर आपको कभी जापान जाने का मौका मिले तो आप इन सड़कों पर जरूर जाइएगा। दोस्तों ये फैक्ट आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब